इस वीडियो में हम बहुत ही अच्छी जानकारी दे रहे हैं। जन हितकारी और जन उपयोगी वीडियो है ये, तो आप लोग इसे पूरा देखें और इसका भरपूर लाभ उठाएं। और अगर आप चैनल में नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि आए दिन हम ऐसे वीडियो डालते रहते हैं और पेड़ पौधों की जानकारियाँ देते रहते हैं। तो ये जो आप सामने वीडियो में देख रहे हैं ना, इसका नाम है सिकाकाई। और ये महिलाओं के सिर दर्द होता है ना, उसमें इसका बीज जो है, सिकाकाई के बीज देख रहे हैं आप, कुछ इस प्रकार के होते हैं। बीज इसके अंदर है, हम आपको निकाल के दिखाएंगे। बीज बहुत मुश्किल से मिलता है, दुर्लभ ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि हमारे वनों में जो है मिलता है अक्सर करके। क्योंकि ये देख रहे हैं आप, बीज देख रहे हैं ना, इसे कूट पीस कर अगर आप महिलाओं के बालों में लगा देना तो सिर दर्द को ठीक कर देता है। ये अब यही है सिकाकाई का बीज, आप लोग इसे पहचान लो। और ये आप पत्ते देख रहे हैं ना, ये बड़ा कसेला होता है। ये पत्ते हैं इसके, और एक कसेला होता है। इस कसेला होने के कारण इसका कूट पीस करके इसे भी अगर आप इसका क्वाथ बना करके पी लेते हैं ना, थोड़ी मात्रा में इसका रस भी निकलता है, तो आप इसमें पानी भी तो डाल सकते हैं। थोड़ी मात्रा में पानी डाल लो और इसका क्वाथ बना करके पी लेने से खांसी को जो तुरंत नष्ट कर देता है, खांसी को दूर कर देता है। तो आप लोग इसे पहचानो और देख लिए आप लोग इसे। तो हम बस पेड़ पौधों की कुछ जानकारियाँ भर तो देते हैं। वैसे तो आयुर्वेद प्राचीन से इसका उपयोग किया जाता है आयुर्वेद का, लेकिन क्या है, धीरे से काम करता है आयुर्वेद। अभी तो दुनिया भर के एलोपैथिक जो निकले हैं ना, एलोपैथिक, तो तुरंत काम करता है। तो इस वजह से आजकल लोग यही सभी को ध्यान दे रहे हैं। खैर, हम बस जानकारियाँ तो देते हैं ना। तो इस वीडियो के माध्यम से हम इस सिकाकाई की जानकारी दिए आप लोगों को, तो आप लोग इसे पहचानो, ध्यानंगम करो और भरपूर लाभ उठाएं। ऐसा नहीं, इसका भी अगर आप उपयोग करना चाहते हैं तो धीरे से काम करेगा, ना कि तुरंत एकदम इसका क्वाथ बना करके पी लेने से खांसी को नष्ट तुरंत नहीं करेगा, 1-2 दिन तो लगेगा ना। तो आप लोग इसे ज़रूर देखें और पहचानें। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं इतनी जानकारी देने के बाद। नमस्कार।